भैया कर रहे हैं यहाँ पे हमारा पीसी असेंबल। बना लेना चाहिए। इधर इधर ये ज़्यादा बड़ा ही पीसी असेंबल करवा रहे हैं। कैबिनेट छोटा लग रहा है उनको। वो रहा। ये अपना प्रोसेसर Ryzen 5 36 एंड 5600 जी 5600 जी आता है क्या? ये हो गया दोस्तों प्रोसेसर। हाँ Ryzen 5600 जी। Ryzen 5 5600 जी। ये रहा उसका CPU फैन। गोल वाला। बोल। MSI का बोर्ड है। मैं तो दूसरा बोर्ड लेके आया था, मतलब छाट के आया था दूसरा। गीगाबाइट का ले रहे थे। गीगाबाइट का यहाँ सर्विस सेंटर नहीं है तो क्या करोगे? गीगाबाइट से अच्छा है। गीगाबाइट का बोर्ड ऐसा नहीं है कि उसका भी अच्छा रहता है, बस सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर नहीं है ना, कभी कुछ हो गया तो क्या करोगे? किस चीज़ का सर्विस सेंटर है? आसूस का सबसे बेस्ट आसूस का ही है। महंगा है लेकिन आसूस आसूस का कौन आसूस अलग है क्या? फोन जो MSI का है वही उसका भी, दोनों का एक ही जोड़ा है ना। वो क्या बोलते हैं, गीगाबाइट का बोर्ड अच्छा है। मेरा तो पहले का सिस्टम गीगाबाइट का अभी तक चल रहा है। अभी तक तो 10 साल से भी चल रहा है। ये तो दूध हो गया। घर में लेके आता है, बच्चे को देखिए घर पे बचाएगा। प्रदर्शनी डब्बा अब्बा पता नहीं घर पहुंच पाएगा कि नहीं। राजनगर बिजली जाना है ना, बिजली। वो आपका फेंको या रखो। हाँ भैया आपको दे देंगे, तेरा कुछ का अपन ले जाते, बन जाएगा तो ले जाएंगे। कम से कम रखेगा। हाँ, कुछ आ गया वारंटी तो फिर कुछ क्लेम आ तो गया जल्दी मिल जाता है, तुरंत भी हो जाता है नया चीज। हाँ बॉक्स है बोलते हैं। तो मतलब कोई दिक्कत आ गया तो यहीं आएंगे कि इसके यही आना पड़ेगा। फिर यहाँ से भैया फिर तुमको बताएंगे कि इसको लेके फिर कहाँ जाना। हाँ। लेके आपको कहीं नहीं जाना है, यहीं छोड़ देना है। नहीं मतलब अगर या आप कुछ करवा कहीं जाना पड़ा तो फिर यहीं से ही बताऊँगा मैं, नहीं हुआ तो यहीं पर हो जाएगा। आपको भेज देंगे, सब यहीं से होता है। अरे अपना रैम लग चुका है 8 GB का 2 स्टिक। और अब ले रहे हैं ये क्रूसियल का है 1 GB वाला NVMe SSD। जी